अरे यार, एक बात बताओ यार, करोड़पति कैसे बनेंगे यार? दुनिया लखपति से करोड़पति बन गई, अपन सिर्फ पति ही बन पाए हैं। करोड़पति कैसे बनेंगे? ये तो बता यार। हाँ, बात तो सही है। तो बता कैसे करोड़पति बनेंगे यार? चल नहीं यार, सोच रहे थे हम करोड़पति के बारे में, आप बढ़िया आ गए, आप कुछ आइडिया दीजिए। मैं यही खड़े होकर सुन रहा था तुम्हारी बात। अच्छा अच्छा। हाँ, मेरे पास एक जबरदस्त स्कीम है। स्कीम? इससे आप 7 दिन में इतने पैसे कमाने पैसे यार इतने कमा सकते हैं, करोड़ों करोड़ों 7 दिन में। ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा हो ही नहीं सकता भाई साहब। 7 दिन में नहीं नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता यार, कैसे नहीं हो सकता यार? चल भाई साहब, तुम बात कर रहे हो। हाँ, तो कल तो भाई साहब 7 दिन में पैसे डबल करने की बता रहा हूँ। हाँ, आप पैसे डबल करने की बात कौन बोल रहे थे? भाई साहब बता रहे हैं। ये भाई साहब, हाँ भाई साहब इनकी बात में बताया ना, आप मेरी बाइक में देख रहे हो।